उसको कुछ ट्रीटमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर घरेलू उपाय की हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम ठंडा पानी पी सकते हैं, ठंडे पानी से गरारे कर सकते हैं। उसके बाद में गहरी सांस ले सकते हैं, सांस थाम कर रखेंगे और उसको छोड़ेंगे, ये भी घर पे अपन कर सकते हैं। उसके बाद में 1 चम्मच शुगर मुंह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें, फिर 1 गिलास पानी के साथ गटक जाए। इससे जो वैगस नर्व रहती है वो स्टिमुलेट होती है और उससे हिकअप्स बंद हो सकती है। ये तो हो गए घरेलू उपाय। इसके अलावा अगर हम ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो इसमें हम दे सकते हैं सिरप रीड, एनेस्थेटिक एंड एंटासिड सस्पेंशन रहता है वो दे सकते हैं। उसके बाद में सिरप एसिकेन दे सकते हैं, सेम रहता है उसका काम भी। उसके बाद में टैबलेट ड्रोटावेरिन दे सकते हैं 80 mg की। ये टैबलेट सुबह 1 दी जा सकती है, शाम में 1 दी।